Hello friends, welcome to Yogic and Modern Science. Friends, we are left with two shlokas of chapter 13 of Srimad Bhagavad Gita. And we'll be taking up those two shlokas and we'll try to explain the inherent meaning and the significance of these two sutras. So firstly, let me read these two shlokas. Then I'll try to explain the hidden meaning. Okay, because in today's sutras, it is very deeply explained about the Kshetra and Kshetrajna and so on. So from that perspective, we'll try to understand each and everything again. And then lastly, Sharmaji will be explaining again these two sutras in Hindi from the yogic science point of view. Okay, so let us move to the sutras. The sloka 33 says, I'll be reading in Hindi. Hey Bharat Vansh Uddhav Arjun, jaise ek hi surya is sampoorn sansar ko prakashit karta hai, aise hi kshetrajna संपूर्ण क्षेत्र को प्रकाशित करता है. दिस इज श्लोक 33 एंड द लास्ट श्लोक 34 इज इस प्रकार जो ज्ञान रूपी नेत्रों से क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के विभाग को तथा कार्य कारण सहित प्रकृति से स्वयं को अलग जानते हैं वे परमात्मा को प्राप्त हो जाते हैं. So, in these two sutras, what Lord Krishna is saying in Sutra 33, Lord Krishna is saying the one, just as the sun lightens, illumines the whole earth, likewise, the Kshetrajna enlightens the whole Kshetra. Kshetrajna means the one who experiences things in the world. Okay. And Kshetrajna means the body and everything is Kshetrajna. If you take the whole world, so the whole world is the Kshetra or the body is Kshetra. Okay. But the one who is the witness, who experiences all, the experiencer is the Kshetra. Right? Now, when Lord Krishna says the Kshetra enlightens the Kshetra, what does it mean? Many people must be thinking in terms of light, that there is a light of Kshetrajna and it is falling upon the Kshetra, and Kshetra is being illumined. Friends, it is not like that. Okay, it is not the light, as we understand in the normal terms, in the usual terms. Okay. Here, what Lord Krishna is saying, Kshetrajna enlightens the Kshetra. It simply means Kshetrajna experiences the world. Okay, so this experience of the world, is enlightening the world. Right? The world in itself is nothing. But when it comes into the experience of Kshetrajna or the knower, then it gets enlightened. The Kshetra gets illumined for the Kshetrajna. For example, I have so many experience of the world, in so many ways, in different ways. It means what? It means the world is illumined for me, in the same proportion, in which I have experienced it.
maybe you have some more experience, okay, a vast experience, right? The experience of different dimension or different nature, okay? It means in that way you have enlightened the world. The world is illumined in you, okay, as your experience. And as this experience gets wider and wider and wider, okay, then the Kshetrajna, okay, it keeps on illumining the whole Kshetrajna. And there comes a point when Kshetrajna illumines the whole world, the whole Kshetra. That is the point, okay, when Kshetrajna knows itself separate from the Kshetra. Because he keeps on, there comes a point when he keeps on separating all the experience of life, experience of the world. And when Kshetrajna comes to know, comes to understand that his or her experience of the world is just in time. It is the imagination. It is only in the appearance. It exists only as the memory, as a dead memory. Okay. Then he starts separating itself from that experience, from that memory. Okay. And ultimately, he finds itself as something true. But not as the experience, not as the memory. Okay. But something which illumines, okay, the world, okay, by virtue of the memory, by virtue of the experience. So Kshetrajna finds itself not in time, but he finds the experience in time. He finds the experience of the world in time. That is time and space. Okay, but itself, okay, it is able to separate, okay, from all these temporal things, temporal world, the world of time and space. So this is the meaning of the first sutra, okay, from the yogic science point of view. In second sloka, Lord Krishna says, I'm again reading out the sutras. In 34 sutras, Lord says, इस प्रकार जो ज्ञान रूपी नेत्रों से क्षेत्र और क्षेत्रज्ञ के विभाग को तथा कार्य कारण सहित प्रकृति से स्वयं को अलग जानते हैं, वे परमात्मा को प्राप्त हो जाते हैं. Here Lord Krishna is saying, ज्ञान रूपी नेत्र means the eyes of wisdom. Okay, so if any jivatma somehow gets the eyes of wisdom, so from this eyes of wisdom, he will be able to separate Kshetra and Kshetrajna and also all the components of Prakriti. Prakriti being the Sakar, Nirakar, okay, and residing Jivatmas. Okay, so these three components, okay, constitute the whole Prakriti. And these three constituents, okay, they are driven by the energy of Paramatma in the form of sound, light, the power, its dynamism. Okay, so this is the, you know, principle, the eternal principle of yogic science, right? So there comes a point in, I would not say the experience, the Jivatma realizes, he comes to the realization that Kshetra is separate from itself and the whole Prakriti also is separate from itself. When he is inside the Prakriti, inside it, then he is face to face with the experience of the world. And when it is outside of the whole Prakriti,
outside of the sakar, I would say. Sakar, okay. And he is, it is able to see what is there in Prakriti. Okay, but when it gets into the Prakriti, it forgets its true nature, okay, and it comes in contact with the experiences of the world. Once this is clear for the Jivatma, Jivatma comes to understand its true nature, its real nature, not the nature when it experiences the world inside the Prakriti, but the true nature when it is clear about itself. It knows itself. It does not know anything but itself only. So that is the point when Lord Krishna say, it knows, Jivatma knows that it is of the nature of Paramatma. So friends, that's all about these two slokas. Now I would request Sharma ji to elaborate still more, okay, on these two slokas from yogic science point of view. Yes, Sharma ji. योगिक साइंस के माध्यम से हमने अभी तक जितनी बातें करी हैं वो सारी की सारी सिद्धांतवादी रही हैं, और सिद्धांत पे फिर योगिक साइंस से एक प्रकाश डालेंगे आज इस इन दो श्लोकों पे कि योगिक साइंस का जो सिद्धांत ये कहता है कि क्षेत्रज्ञ और क्षेत्र, तो जो क्षेत्रज्ञ है, जो ज्ञान रखता है चीज का, क्षेत्र का ज्ञान रखता है अर्थात अनुभव के आधार पर, वो एक केंद्रित जो जीव आत्मा है जिसे हमने बार बार बताया है, बता चुके हैं पहले भी कि साकार निराकार के बीच में, अंडे के बीच में जो जीव आत्माएं बहुत सारी हैं, वो एक ऐसी स्थिति में है, वो स्पष्ट है वहाँ पे। मगर यहाँ पर जो हम जगत में होते हैं, तो जगत में जिस वक्त होते हैं, अगर योगिक साइंस के आधार पर देखिए आप एक और इसमें एक व्यू देखिए कि मान लो हमने जगत में यहाँ पर हम हमारा जीवात्मा केंद्रित है, और हमने बहुत सारी चीजों को अलग अलग करके जान करके विस्तार भी किया और क्लोज भी किया, ये दोनों काम हो गए। अगर आपको जीवात्मा और परमात्मा और ये आपके स्वरूप, ये सारे सिद्धांत आपको अगर अनुभव में ही अंदर में आपके देखने में आ गए हैं, समझने में आ गए हैं, सुनने में आ गए हैं, देखा जा सकता है, समझा जा सकता है, सुना जा सकता है, जाना जा सकता है, बस यही चीज वहां पे मौजूद है और वहां पे कोई चीज नहीं है, वहां बोला नहीं जा सकता, वहां समझा जा सकता, तो इसे हम कहते हैं अनुभव में। तो अगर आपने अनुभव में ये चीज आई है, तो अनुभव में आई है जब कि आप वहां सिंगल पीस अंडे के अंदर आपकी जो जीव आत्मा केंद्रित हुई है, वो उस वक्त उस हालात में उस समय में और उस स्थिति में वो साकार में है, तो अंदर साकार में है, साकार में सब चीजें आपकी स्पष्ट हो गई, मगर जीव आत्मा तो इस वक्त आपकी साकार में फंसी पड़ी है कि जो अनुभव आपको, जैसे क्षेत्र के क्षेत्र की बात करी तो उसमें, और चौथे को हम मिला के दोनों श्लोकों को जो है योगिक साइंस के सिद्धांत बता रहे हैं, तो उधर आपने क्या किया कि वो अनुभव जो किया है वहां जीव आत्मा साकार में है, मगर अनुभव के तुरंत तत्काल बाद में आप जगत में आ गए हैं। आप जैसे ही आप जगत में आए हैं तो आपकी जीव आत्मा वहां से साकार से निकल करके अभी वहां नहीं गई है, निराकार में स्पष्टि में नहीं गए, क्योंकि आप शरीर में हैं, यहाँ आप जगत में हैं, इसलिए ये जीव आत्मा आपकी वहां अभी लिक्विड में ही है, साकार में ही है। तो हमने चीजें जो आपने बताई अभी इंग्लिश में, हर चीजें अलग अलग करके जानी है, मगर जब अलग अलग करके जान ली, मगर ये एक स्थिति ऐसी है कि ये स्थिति अलग नहीं की जा सकती, ये स्थिति आपकी या वैसे जीवात्मा की जो परमात्मा को प्राप्त होते हैं, वो ये कह रहे हैं चौतीसवें श्लोक में कि तो वो स्थिति जब ही होगी जब ये शरीर त्यागा जाएगा, त्यागा जाएगा उस वक्त वो जीवात्मा लिक्विड से निकल करके आपकी वो स्पष्ट में आएगी, स्पष्टीकरण में वहां पे दिखाई देगी, तो अपने में जाकर के वो हो जाएगी, तब उसको ऐसा महसूस होगा जिस तरीके का महसूस होगा या जो उसके आगे कार्रवाई होगी, वो मैं उस पर एक सिद्धांत बताता हूँ कि जैसे ही वो स्पष्ट हुई वहां पे,
तो उस होने के बाद में उसको परमात्मा की शक्ति वहां पे आ रही है, वो उसके माध्यम से परमात्मा को का अनुभव करेगी का वहां पहुंचने के बाद। वह अभी नहीं करी, अभी तो यहाँ यहाँ वहां है, वहां अंडे में साकार में है और यहाँ पर आपकी जगत में है। तो जब आपकी परमात्मा की वहां पे स्थिति आपकी बनेगी तो वो श्लोक में कह रहे हैं परमात्मा को प्राप्त होगी। ये बात बिल्कुल सही है कि परमात्मा को प्राप्त होगी, मगर इसमें वो श्लोक में ये कह रहे हैं कि ज्ञान के नेत्र से, ज्ञान के प्रकाश से, नेत्र से प्रकाश से, तो ज्ञान के प्रकाश से कार्य और कारण को जानेगा अलग अलग, कार्य और कारण को कहाँ जानेगा, कार्य कारण कहाँ जानेगा, जहां स्थिति आपकी यहाँ क्या कार्य कारण है, आपने कार्य को जाना तब आपको कारण पता चलेगा, कार्य के बगैर आपको कारण नहीं पता जाएगा ये कार्य क्यों किया जा रहा, कारण जब ही पता चलेगा जब कार्य पर आपका दृष्टि होगी, ज्ञान दृष्टि जब कार्य पे होगी तब आपको कारण पता चलेगा, अब कारण पता चलेगा तो कारण भी पता चलेगा। तो कारण की बात नहीं हो रही है, बात चल रही है कारण कारण की और कार्य की बात चल रही। तो कारण में आपकी ज्ञान दृष्टि आई, कारण आपको पता चला कि ये जो हम अभी यहाँ कर रहे हैं, ये करने की जो आपकी सोच है, ये जो ज्ञान इंद्रिय है, कर्म इंद्रिय, जिन इंद्रियों के द्वारा करने की जो ताकत है आपके अंदर, ये जो करने की ताकत आपकी, ये शिथिल हो जाए, रुक जाए, रुक जाए, और ये कार्य आपके होने लगे, जो कार्य नितांत जगत के अनुसार जरूरी है वो अपने आप हो, आप ना करो, तो इससे आपको कारण पता चल जाएगा। जैसे मैं उदाहरण को देखता हूँ, उदाहरण आपको देके देखता हूँ, बताता हूँ कि ये मेरी, मेरे हाथ कार्य कार्य इंद्री है, तो ये कार्य इंद्री जब हाथ कार्य करते हैं तो वो ये किस लिए कर रहे हैं भाई साहब, मैं इसलिए कर रहा हूँ कि मैं अपने पूरे शरीर को, मैं ये कार्य करके पूरे शरीर की एक रचना जैसी सब चीज जानना चाहता हूँ। तो ये हाथ कभी आँख की दृष्टि को नहीं जान पाएगा, अगर ये कार्य के दूसरी इंद्री भी ले ले और कहे कि भाई पैर भी आ जाओ, आओ दोनों मिलकर के, और आँख को, आँख हमारा ही है और हम आँख के बारे में करें या दिमाग के बारे में हम जानकारी हासिल करें, या मैं उस कार्य को समझूं कि ये कार्य आँख कैसे कर रही, तो हाथ कभी नहीं समझ पाएगा क्योंकि वो अति सूक्ष्म चीज है, ये थोड़ी मोटे टाइप की चीज है, वो अति सूक्ष्म चीज है। तो सूक्ष्म को जो है सूक्ष्म से ही जाना सकता, वहां पर क्या हो रहा है कि एक जो दोनों हम सिद्धांत बता चुके कि दोनों मिलकर के एक चीज को बना रहे हैं, मगर अभी तक बना नहीं पाए, वो अपने स्वरूप को बना रहे हैं। अगर ये चीज आपको, वही चीज आप कर रहे हैं, कार्य कर रहे हैं, तो कारण को जान गए, तो कारण को आप जानोगे तो आप कुछ बनाना चाहते हो, परमात्मा को मिलना चाहता हूँ और उसमें विलीन हो जाना चाहता हूँ, ये साधारण शब्द है, परमात्मा के मिलना चाहता हूँ, उसमें विलीन हो जाता हूँ, अपनी आत्मा को जानना चाहता हूँ, ये बहुत सारे शब्द हैं। तो इसलिए ये सब कार्य कर रहे हैं। तो आप ये बताओ कि आप शरीर में तो अकेले हाथ से थोड़ा जाए, उसमें आपका बुद्धि भी चाहिए, आँख भी चाहिए और जीव का स्वाद भी चाहिए, आपके जितनी ज्ञान इंद्री हैं और जितनी आपकी कर्म इंद्री हैं, सारा का सहयोग चाहिए। तो कर्म इंद्री ज्ञान इंद्री को थोड़ा पकड़ पाएगा, तो यही कारण होता है कि वो लोग बना रहे हैं मगर स्वरूप को बना नहीं पाए। यहाँ पर कारण जो है कार्य कर रहा है, कारण कार्य कर रहा है, मगर ये कार्य अलग अलग करके जानेगा तो परमात्मा को प्राप्त होएगा, ये चीज स्थिति इस श्लोक में स्पष्ट की गई है। तो क्यों की गई है, तो ये जगत में सिद्धांत जो हमने जगत का बताए और जो हमने सिद्धांत योगिक साइंस के अपने जो सिद्धांत है उनके अंतर्गत भी हमने आपको बताए, इनमें दोनों में ये बिल्कुल श्लोक ज्ञान इंद्री और कार्य और कारण, कारण में हमने नहीं चर्चा करी। तो कारण जो है ये, इस पे कारण मैंने समझा दिया कि ये कार्य जो हो रहा किस कारण से हो रहा, अपने स्वरूप के लिए हो रहा था, मगर स्वरूप को जानने के लिए कार्य के तरीके से नहीं हो पाएगा। अगर कार्य के तरीके से होता तो बहुत सारे लोग कर लेते। ये कार्य को अब मैं थोड़ा फिर गहराई में बता रहा हूँ, कार्य ऐसी कोई स्थिति आए कि कार्य आपके ये रुक जाए, रुक जाए कार्य, या आप कहीं सरेंडर, मतलब सरेंडर का हथियार डाल दो,
या आपके कोई हथियार डलवा दे प्राकृतिक, ये ऐसी कोई स्थिति आए और ऐसी स्थिति में आकर के तब ये स्थिति बने। कार्य और कारण को जानने से इसलिए कारण नहीं बन पाएगा। कारण जब ही बन पाएगा जब या तो आप हथियार डाल दें या आप शरणार्थी हो जाएं या ये प्रकृति आपको इतना ढकेल दे कि आप इस संसार से उदासीन हो जाओ और आपका यहाँ कहीं पर वो कार्य करने की इच्छा ही ना हो, कोई भी कार्य करने की। ये कोई नहीं, हम योग करेंगे परमात्मा को प्राप्त होंगे, सांस धारण करेंगे, सांस चढ़ाएंगे, ये करेंगे, नहीं, सब कुछ जहाँ का ज्यों का त्यों। एक उसमें कबीर जी का एक आता है एक भजन कि मुझे देख के आवई हांसी और पानी में मीन प्यासी। और पानी में मछली जहाँ है दौड़ के नहीं पानी पिया जाता, जहाँ है वैसी है, उसी हालत में तुरंत वहीं पे उल्टी हो, जैसे उल्टी हो पानी पी जाएगी। तो जो जो कार्य हम इस जगत के लिए कर रहे हैं इनसे नहीं हो पाएगा, इनसे नहीं हो पाएगा, ये करण आपको इनसे नहीं मिल पाएगा। करण आपको जब ही मिलेगा, जो मैंने जो तरीके बताए इन तरीकों से आप कारण तो आपको समझ आ जाएगा, करण समझ में नहीं आएगा। करण आपका जब ही समझ में आएगा जब आपके हालात में ऐसी घटना घटे, तभी आपके ये कारण समझ में, करण समझ में आएगा। और करण समझ में आ जाएगा फिर आपके कार्य जो है कुछ करण शेष आपके माइंड में ये बना रहे हर समय कि अब संसार में मुझे कुछ करना शेष नहीं रहा। तो भाई मरना हम जानते नहीं, मगर मरना भी हमारे लिए कुछ शेष नहीं रहा। भाई साहब कोई खुशी की मौत तो फिर दुखी, भाई साहब ये खुशी की मौत या दुख की मौत ये मेरे लिए कुछ शेष नहीं थी, कोई विशेष नहीं। मतलब हर चीज आपकी रुक जाए, किसी की जो चाह है चाह खत्म हो जाए। हम ये इस बात पर जो है योगिक साइंस हमेशा सिद्धांतों के ऊपर समझा करके बल देता रहा है। आपने इंग्लिश में समझाया, हमने हिंदी में समझाया, अब कठिन विषय है इसलिए समझना तो आपकी मजबूरी है। नहीं समझोगे सुनोगे आगे चलते जाओ तो तुम जानो, तुम्हारा काम जानो। ओके फ्रेंड्स, आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड व्हाट शर्मा जी हैज सेड, व्हाट आई एक्सप्लेन्ड, ओके, विद रिस्पेक्ट टू दिस टू श्लोकास ऑफ श्रीमद् भगवद गीता ऑफ चैप्टर 13। सो चैप्टर 13 इज ओवर। फ्रॉम नेक्स्ट एपिसोड आई विल बी स्टार्टिंग विद चैप्टर 14। Okay, and I'll take up first one or two sutras of chapter 14. And in this way, this whole series on Gita, okay, will go on like this. And I expect, okay, whoever is watching this video, I expect you to understand, okay, to develop the understanding of what is being said, okay, in this slokas of Gita. And if you understand, want to understand the eternal principles of yogic science, okay, because those principles are eternal, okay, they are not time bound, right? They work at every level. So if you understand the principles of yogic science, okay, then you can, you know, get to know what is being said, okay, in these two in slokas of Gita. So enough for today. Okay, see you next time.